सो हेलो गाइस, मैं हूँ बाज और आज मैं खेलने वाला हूँ ग्रैनी 3। आप लोगों की मांग पर मैं प्रैक्टिस खेलूँगा क्योंकि मेरे को ग्रैनी 3 खेलने की आदत नहीं है और मैं फुल ख़तरनाक वाला खेलूँगा, यानी पूरा हाउस को रेड कर दूँगा। अब मेरे को मूड के बारे में तो नहीं पता, अभी देखते हैं लगाता हूँ मैं मैच। उसके बाद यस नाइट मेयर मोड लगाते हैं, सिलेंडर नाम रखेंगे। ठीक है, तो हम चलते हैं। हमारा गोल तो है ट्रेन स्किप करना, मगर हम लोग आधा सामान लगा के ट्रेन स्किप में फिर हम लोग करेंगे गेट स्किप। तो ठीक है गाइस, स्किप करते हैं हम अपना इंट्रो। स्किप द इंट्रो, आगे चलते हैं। तो स्किप इंट्रो करके हम जा रहे हैं अभी डे 1। मेरे को इसका म्यूज़िक बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मगर मेरे को इसका म्यूज़िक काटने में पड़ा क्योंकि इसमें वॉइस ओवर करना रहता है। तो हैं इसमें पता है, इसमें एक चूहे होते हैं जिनको छूने से हालत पतली होती है। मैं एक बार खेला था, वो भी प्रैक्टिस है। मैं दूसरी बार खेल रहा हूँ प्रैक्टिस आप लोग के बोलने पर। तो ठीक है, खेलना शुरू करते हैं। ऐसी और वीडियोस देखनी है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कर लेना और कमेंट भी कर देना भाई, कुछ अच्छा कमेंट करना। ठीक है ठीक है, तो चलते हैं। ये मशीन का पोंपो कभी बंद नहीं होगा, रहने दो इस मशीन को। जिंगल बेलवा जिंगल बेलवा जिंगल बेल अभी। चलो वेपन की लेते हैं, चलते हैं चलते हैं चलते हैं। चलो हाँ, वेपन की ले जाके ऊपर रख देता हूँ। आज किस्मत अच्छे से नॉर्मली खेलूँगा, नहीं ये वाला ग्रैनी में तो ऐसे नहीं मिलता है वेपन की, ऐसे मिल जाता है। तो अरे अरे काट दिया, कितना बदतमीज चूहा है रे, काट के भागता है। ये चूहे से बच के रहना पड़ेगा, मैंने बोला था पहले भी। मैंने सिर्फ एक बार खेला था ये मोड, एक बार भी हुआ था मेरे साथ ऐसा ही। इस रूम में क्या फालतू रूम है, ग्रैंडपा का टट्टी रूम। ग्रैंडपा का ग्रैनी का मेरे को ये ना पता। ग्रैंडपा का तो वाला रूम है ना, ग्रैनी का है। हम लोग चल रहे हैं। चूहिया समझ के आज साइड से निकल गए, देखे नाक दे रहा हम लोग का। चलो वेपन की लेंगे, चलो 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 चलो। ठीक है, तो देखते हैं क्या बोलते हैं यार इसको, कमेंट में ज़रूर बताना इसको क्या बोलते हैं। और आगे चल के देखते हैं, बाहर से इसका वो लेते हैं फिर हम लोग। काटा भाई, यहाँ प्लैंक नहीं है। वॉल्यूम बढ़ा लेते हैं वो। यहाँ भी कुछ नहीं है यार, क्या टट्टी है मैं। चल रहे हैं हम लोग। ये मिला हम लोग स्टोन, एक बार मार के देखते हैं ना इस चूहे को, मरता ही नहीं मरता। रुक, और एक स्टोन मिल जाए। रुक जा बेटा, तेरे को फाड़ दूंगा। देख के भाग रहा है ना, रुक जाए। इससे पहले तो मैंने इसको कभी मारने की कोशिश नहीं की, मगर मैं इसको मारूंगा। देख ले भाई, पीछे छुपा हुआ है। देखते हैं, ये देखो प्लैंक यहीं पर है, इसको शूट करके देखिए। अरे यार, इसको कुछ नहीं हुआ, मुँह में अलग हो गया अपना। ये चूहा पट्टी से थोड़ा बच के रहना पड़ेगा गाइस। तो चलिए, तो कैसे हैं आप सभी लोग, कैसे हलचल, कैसे काम। चलते हैं। अरे भाई क्या टट्टी गिरी है, तो ऑन नहीं हो रहा जल्दी। चल भाई, स्टोन मिल जाना यार। सो गाइस, ये वीडियो पूरी देखना, और मेरे को ये वीडियो लंबी करने का कोई डर नहीं है। ये वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है, उसके लिए माफ़ करिएगा। सेकंड वीडियो मैं आपको ग्रैंडपा के साथ करके दिखाऊंगा, थर्ड वीडियो ग्रैनी, और फोर्थ ग्रैंडपा दोनों के साथ, और 2 और ग्रैनी 1 का भी आ जाएगा वीडियो। चलो चेक करते हैं अब। नहीं है, कुछ नहीं है। चलो चलो, एक बार इलेक्ट्रिसिटी आ जाए ना, माचिस है। चल रहे हैं हम लोग अभी तक का। अरे यार, इधर मिलता नहीं है ना जल्दी, यही सब अच्छा नहीं लगता। ना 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 ना, मिल गया है अभी हम लोग को मैच बॉक्स। तो हम लोग जा रहे हैं, उसको ऊपर छोड़ के आते हैं ना। इधर चेक करता हूँ क्या है, सेफ की।
सेब की कहाँ लगता है? ये सेब की कहाँ लगता है? बाथरूम में लगता है ना? बाथरूम में ही लगता है। चेक कर लेते हैं। हाँ, एक ना ग्रैनी बुड्ढी बहुत दिमाग वाली है, बता रही हूँ। देख रहे हो कितना खतरनाक। किसी काम का नहीं मेरा। हट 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 हट। किसी काम का नहीं। इसको ड्रॉप कर यार। अरे ड्रॉप करना बाइक को। खोल देता हूँ, मेरे काम ही आ जाएगा। नहीं रहने देते हैं, अगली बार खोलेंगे। इसको थ्रू कर दूंगा अभी मैं। इसका कोई काम वाम तो है नहीं हम लोग को। इसका बहुत काम है, पता है। हम लोग आधा ट्रेन स्केप करेंगे और फिर आधा वाला फिर हम लोग चल देंगे गेट स्केप्स के। ग्रैनी का मोए मोए, ग्रैनी का मोए मोए। तो कैसे हैं आप सभी लोग? मेरे को 3 पत्थर मिल जाए बस, इस से करके बता रहा हूँ। एक पर अरे 3 चाहिए भाई। 3 चाहिए तो देखो कितना मिल रहा है। गजब बेइज्जती है भाई, कसम से गजब बेइज्जती है। हट, दूसरा मिल गया, चले गया। नहीं तीसरा भी चाहिए ना। अब मैं आपको बताऊंगा 3 पत्थर करना क्या। इसको दूं कह रही है, नहीं छोड़ दे। चल चल चल, मिल गया तीसरा पत्थर। अब आएगा ना मजा। जल्दी चलो, ऊपर है क्या है भाई? ये प्लैंक प्लैंक हो क्या? हाँ नहीं है, पता चला इधर नीचे काट रहा है मेरे को। पहले ऊपर जाके नीचे, ऊपर जाके नीचे चलते हैं। आधा ऊपर जाके फिर नीचे आ गया, मैं बोल दे वाला। चलो लाइक सब्सक्राइब कर देना। वैसे सब्सक्राइबर लाइक कम है मेरे, बहुत सारी वीडियोज हैं। आवाज़ थोड़ी फंसेगी क्योंकि मेरा गला बैठा हुआ है, नहीं खुल रहा ना। इसकी आवाज़ की मुझे बजे इसको इधर ही फेंक देता हूँ शेड की। ये मिला मेरे को क्रोबार। क्रोबार लेके चलते हैं। क्रोबार लेके जाते हैं कहाँ? खोल लेते हैं वो। वुड मिल गया, अब जाके ऊपर से लेके आएंगे। पेडलॉक की मिली ना तो बहुत मारूंगा, बता रहा हूँ। हमेशा ऐसे होता है, कुछ ना कुछ अजूबा चीज़ ही मिलता है। एक तो मैं भूल जाता हूँ कहाँ है, एंट्री ना करूँ तो ऊपर छत इसका। और ये वाले मोड में तो है, मेरे को कुछ समझ नहीं आता है वाले मोड में। जल्दी आ जाएगी। और ये वीडियो देखते हैं अगली वीडियो कब आएगी। और हीरो हंटर का भी एक वीडियो आएगा आपके पास, देखना। इस चलते हैं। और मेरे पास एक क्रिकेट गेम है, उसका बताऊंगा। उसका नाम मैं आपको उसी वीडियो में बताऊंगा, ठीक है? लोग चल रहे हैं। पिटिया है ब्लॉक का था, लॉक कहाँ पे का? लॉग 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 लॉग। वहाँ काटे थे कि सिलेंडर ना काटी थी? है दोनों काटे, बात तो एक ही बनता है। दोनों से बचना हिलहाल के ही है। इसको खोलो रे कोई। रुक, पहले इसको खोलता हूँ, पता चला काम वाम आएगा तो। खोल पहले। चलो गाइस, चलिए चलते हैं। और मैं देख रहा हूँ कि मेरी ड्राइंग वाली वीडियोस पे ज़्यादा व्यूज़ आते हैं। फिर मैं ड्राइंग वाली वीडियोस और ड्राइंग वाले शॉर्ट्स और डालूंगा। तो आपको फ़नी शॉर्ट्स ज़्यादा पसंद आते हैं कि मेरे ड्राइंग वाले? वैसे फ़नी तो सिर्फ एक ही है मेरे पास शॉर्ट, क्या करूँगी। होता है कभी कभी होता है। चलो ऊपर चलते हैं पहले। अरे भाई चल ना, कैसे अटक रहे हो? धुआं ख़त्म हो जाएगा तो इसका कौवा इतना हरामी मार के खा जाएगा, मेरे को बता रहा हूँ। ये रुक रुक, बंद होने वाला, बंद होने वाला। कौन सी की मिली है हम लोग को? ट्रेन की। वाह, आधा सामान तो मिल गया है। चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते हैं। लगा के आता हूँ पहले ट्रेन की। जल्दी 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 जल्दी, भाग भाग पी के बस, पी के बस, भाग भाग पी के बस, पी के बस, भाग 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 पी के बस, पी के बस, भाग भाग पी के बस, पी के बस, भाग। चल रहे हैं हम लोग। भाई खुल जा रे टिकट से।
अंदर तो फेंक सकता हूँ मैं। हाँ, भुट्टा भुट्टी की जगह है। चलो हो गया है, बस मिल गया हम लोग को स्काई शॉट्स। चलो हम लोग चलते हैं सड़की लेने। सड़की लेकर हम लोग निकल जाएंगे इधर से। तो सड़की डालने चलते हैं। सड़की लगभग हम लोग ने डाल ही दिया। चलो सड़की डालते हैं। सड़की लगाएंगे, सड़की को जल्दी से जल्दी। स्पीड में चल ना भाई, कितना स्लो चलता हूँ मैं भी। चलो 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 चलो, जल्दी करता हूँ, रुको। स्पीड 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 स्पीड, जल्दी चाहिए भाई। स्पीड करना है मुझे, काम करना पड़ेगा भाई। स्पीड करना है, स्पीड करना है भाई, जल्दी काम करना है। इस बार मुँह में हुआ है टड़ी मिल गया। चल टड़ी फेंक के देखेंगे। अरे है ही नहीं तो क्या कर, टड़ी फेंकेंगे। चलते हैं। अरे क्यों बहुत लैग होता है यार, कसम यार भाई। चलो चलते हैं, चलते हैं। इसको ऊपर फेंक आते हैं, इसको लिफ्ट में डालते हैं अच्छी तरह। चल देख आएगा। चल भाई, कौन जा रहे हो उतना दूर? इसका किचन इतना दूर कर दी। काश रूम अगल बगल ही होता। चूहे और सिलेंडर दोनों मिलकर परेशान करती हैं। अरे हाँ, लिफ्ट से कहाँ, हम छत से जा रहे थे ना। अरे याद है, वो ज़्यादा देख लो, मेरे को रास्ता ही याद नहीं है मेरा। फिर मेरे साथ मूवी में ना हो। किस साइड था रे? अरे किस साइड था भाई? किस साइड था? किस साइड था भाई? किस साइड था? मैं ये रहा ना। कूद के देखते। ये अल्लाह, कूद के तो देख लिया, नहीं है इधर। और चलते हैं, ठीक है। यहाँ नहीं है। कोकोनट मिला, अंदर कुछ है। सिलेंडरीना का रूम थोड़ी ना है। ये देखो कहाँ निकले हैं। समझ आई अब? समझ लो, समझ लो भाई, समझ लो। ये नहीं है रूम, मेरे को पता है। ये नहीं है, इसमें वापस नहीं पढ़ूंगा। ऊपर जाकर देख ना ना, इसमें वापस ना पढ़ूंगा, इतना बता रहा हूँ। है कहाँ रे? इसको चिमनी से रास्ता है क्या? उधर चल रहा, याद है। इसकी टूटी हुई छत, क्या गुस्सा आता है मेरे को उसकी टूटी हुई छत को देख के। टूटी छत, टूटी छत। चलो सिलेंडरीना का टट्टी सा गाना सुन लिया हमने। अच्छा आपको सुनाई नहीं दे रहा, वरना गाना सुन के रोना आ जाएगा। चलो निकल गया, छोड़ो। उसके सामने तो रो रहा था। कौन से पैडलॉक की, इसकी भैंस की। अब लगाने जाना पड़ेगा। क्या ही गुस्सा आ रहा है मेरे को, पैडलॉक की मिला अभी। क्या बकर है भाई, क्या बकर चल रहा है। कसम से ना, कसम से ना भाई, मैं बता रहा हूँ ना, मैं ना कुछ नहीं कर सकता। अभी गेम स्केप नहीं करूँगा तो। जल्दी करता हूँ, जल्दी हो कम। और भाई बुढ़ा बुढ़ी तो आ नहीं रहे। अरे आने का झाड़ रे, जल्दी चलो भाई यार, चलो जल्दी यार रे। इसमें ना चल लगा भाई, पैडलॉक की लगा लगा लगा। अरे लगा ना रे, क्या गजब बकर भाई है यार, क्या बकर चल रहा है। कसम से इतना बकर मैंने भी नहीं किया होगा अपनी पूरी जिंदगी। चल रहे हैं, इधर है क्या? वापस देख ले तो पता चला इधर ही पड़ा हुआ है। चलो चल रहे हैं हम लोग, अभी लीवर ढूंढेंगे। बस एक बार लीवर मिल जाए ना तो हाथ में आ जाएगा ट्रेन पूरी। कॉइन वॉइन तो सब गया भाई, रहने दो। अब चले हम लोग सिलेंडरीना के रूम में। अभी तुरंत पता चला है, इस बार गलती किया ना तो गधा कहलाऊंगा मैं। अन्ना इधर कहाँ है? अरे इधर कहाँ है? इधर चल। फिर गिरने का नाटक करता हूँ, रुको।
खोल दे, यही तो है यार। जल्दी कर रहे हैं। ये एल मिल गया हम लोग को, फ्यूज मिला है। चलो चल, कहाँ जा रहा हूँ? लिफ्ट है। कसम से क्या कांड करता हूँ मैं भी है। चलो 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 चलो। हाँ बस हम लोग पहुँच गए हैं। ठीक है। हाँ ये लग गया। अरे बटन ऑन करना भाई। हाँ हो गया। ये भैया करंट वरंट मार दे तो जिंदगी चल जाती, बता रहा हूँ मैं। गजब बेइज्जती है भाई। चलो ठीक ही है। चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते हैं। चलो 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 चलो। इलेक्ट्रिसिटी से शुरू हो गया, अब आएगा ना मजा वीडियो है। ये देखे कैसे ग्रैनी का दिमाग ये निकला है, निकल गया। ये कितना दिमाग वाला इंसान है, बहुत दिमाग है भाई मुझ में। बैगन बैगन। क्या क्या। हाँ कोकोनट कोकोनट। ये रहा कोकोनट कोकोनट। इसमें तो कुछ ही नहीं होगा मेरे को पता है। ये बार मिल जाता कोकोनट फिर कुछ और थोड़ी ना मिलता है इतना जल्दी। रास्ता चाहिए इधर के लिए, इधर कूद के निकल लो यार। नहीं छोड़ दो भाई, शांति चल। चल रहे हैं। चलो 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 चलो। बंग बड़ मोरे साजना, अले अले साजना, धीरे धीरे बात माँ। हो हा हो। चलो ओ संग चलो मोरे साजना। काटो क्या निकला? कॉइन। टिकट मिल जाएगी, दरवाजा खुल जाएगा, ट्रेन की लग जाएगी। मजे मजे इसकी बैंड की, मजे मजे और भाई मजे मजे। चलो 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 चलो। चल रहे हैं सारे लोग तो ठीक ही है। आज के लिए बहुत है। इसमें अंदर कॉइन डालते हैं, चलते हैं, ठीक है। चल रहे हम लोग नीचे, नीचे जाके मजे करेंगे। ले भाई कॉइन, जा खोल दे। नहीं जा रहा गेट खोलने, अभी अंदर जाके हम लोग चाबी लगा देंगे। खोलना रे, अब खुलेगा है? खोल तो दिया। ठीक है अब हम लोग कर रहे हैं, डाल दो भाई। अरे इसमें बोला क्या? इस अंडर को पीछे वाला दरवाजा बंद कर देता हूँ मैं। चल रहे हैं हम लोग, एक दरवाजा खोल दिया। हम लोग को चाहिए स्काई शॉट, स्काई शॉट लेके चलते हैं। स्लिंग शॉट बोलते हैं भाई, स्काई शॉट नहीं स्लिंग शॉट। अगर किसी को पता हो तो उसको स्लिंग शॉट कहते हैं। चलते हैं चलते हैं चल रहे हैं तो चलो। अब देखना ना, आधा सामान लगा दूंगा ट्रेन वाले में और उसके बाद फिर छोड़ दो, वही वाला सीन करूँगा मैं। ठीक ही है, आज के लिए तो बहुत है भाई। उसको उड़ाओ ठाए। अब दूसरे रूम की बारी। ओए कहाँ का? नहीं ऐसे नहीं लगाऊंगा, एक ही है भाई मेरे पास। ठाए हो गया सिलेंड्रीना के रूम में। एक है ये सिलेंड्रीना के रूम में और एक है ये वो वाले रूम में। ठीक ही है, चलो भाई चलो चलो। अरे कहाँ जा रहे हो? एक चीज़ दिखाऊं, ये देखो फ्लश होता है। हाँ किस किस को बात पता थी प्लीज़ बताना। चलो सिलेंडर के रूम में। आने दो भाई, आने दो आने दो आने दो। हाँ गेम मजा पैसे वाला सीन नहीं है, रूम नंबर 1 मेरा वाला सीन नहीं है। रूम नंबर जल्दी चलो, आते हैं हम 100 नंबर। चलो यल। ये आदमी एलियन वेलियन नहीं लगता है मेरे को कभी कभी।
क्या एलियन जैसे इंसान है यार। चलो ठीक ही है, आगे चलेंगे। क्या ये अभी चोजुए ऊपर ही था, ऊपर ही रखा हुआ था भाई वो दूसरा वाला गिलास। छोड़ो अब उसको, चलते हैं नीचे से जाके। नीचे क्या करने जा रहे हैं बस हमको ये भी नहीं पता। चलते हैं पहले नीचे। अरे कहाँ रखा था रे, वो कहाँ रखा। अरे यहाँ भी नहीं है। अरे कहाँ रखा मैंने यार, कहाँ रख दिया तुमने किधर। प्लैंक ढूंढ रहा हूँ मैं, प्लैंक नहीं मिल रहा, प्लैंक नहीं मिल रहा है। इससे बचना हो रहा है, दिमाग खराब कर रहा है। तो प्लैंक नहीं मिल रहा है, उल्टा दिमाग चाट रहा है। चूहे वो लोग हैं। अरे यार मिल जाना भाई, प्लैंक कैसे कर रहा है। वहाँ नहीं है, मैंने देखा था। रुको इधर चलता हूँ, अगर सेफ की मिले। देखते हैं हाउस साइड में, क्या लग रहा है कि हाउस साइड ही है। देखते हैं चल के, अंदर अंदर होगा, देख तो सकते हैं हम लोग। अंदर चलकर देखते हैं। याद नहीं आ रहा, एक सेकंड। ये रहा, देखे चूहा ने याद दिला दी भाई। कुछ भी कहूँ, चूहा बड़े काम का इंसान था। तो हम लोग जा रहे हैं, आ रही ऊपर से लिफ्ट, देख लेते हैं। चल ठीक है, आजा आजा आजा। कुछ लाइक मरा देगा हम लोग, पता चला। स्लिंग शॉट इसी में है मेरा। अरे यार पहले इसको दबाना चाहता है ना। चलो ठीक है भाई, चलते हैं हम लोग ऊपर। चलो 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 चलो, पहुँच गए। चलो चलो, कैसे हो हाल चाल। जा रहे हैं हम लोग, जा रहे हैं दूर घर छोड़कर हम। चलो ये रहा भाई, चलो भाई, चलो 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 चलो। अरे यहाँ कुछ नहीं, ये रहा ना। एक्सीलेंट, मैं लीवर मिल गया भाई। चलो यार, इसी चलते हैं। मैंने तो नीचे भेज दिया मैंने लीवर को, उसको उठा के चलते सीधा किचन। चलो चलो चलो। अरे फिर खड़ा हो जाता है बैगन, तेरी भैंस की डाल। काला पानी डाल दिया हमने इसमें, काला पानी डाल दिया, काला पानी। किसी ने कोई पूछेगा ना तुमसे इतनी बदमाशी कैसे कर लेते हो, तो पता है क्या बोलना, मैंने बचपन खट्टी टॉफी खाई है। मैंने बचपन खट्टी टॉफी खाई है मैंने, खट्टी टॉफी। चलो चल रही है, हम लोग पहुंचने वाले हैं बस। अरे कहाँ जा रही रे, पगला गया हूँ मैं। उधर जाने पेडलॉक के पास, तो कहाँ जा रहा हूँ मेरे को भी याद नहीं रहता कुछ। इधर लगेगा ये, ठीक है। लोग ऊपर चल रहे हैं, ठीक है भाई, बहुत सही। चल रही है, चल रहा है भाई, जिंदगी ऐसी। चलो चलो चलो। इसके बाद एक और चाहिए अपन लोग को, वो होगा सिलेंडरीना के रूम में। सिलेंडरीना के रूम में हम लोग गिरा दिए कि नहीं। हाँ, नहीं सिलेंडरीना के रूम में नहीं गए ना अभी तक का, गए थे फिर वापस आके। चलो भाई ट्रेन के पास। यही बैगनगिरी हो रहा है ना आजकल, बहुत बैगनगिरी है भाई। इसको डायलॉग लगाओ, ठीक है। उधर गया, फ्यूज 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 फ्यूज, जल्दी कर भाई।
मेरे को बस एक ठो ढूंढना है, बस इतना कर लिया ना। अभी देखना जाऊँगा, बोल्ट ढूंढ रहा हूँ मैं। बोल्ट पक्का पैडलॉक में होगा, मेरे को इतना है कि बोल्ट पक्का पैडलॉक में होगा। देखना ना, हम लोग इसी में होगा पैडलॉक में। काश हम लोग ग्रैंडपा की शॉटगन से भूम भूम करके उड़ा देते हैं, स्काई स्लिंग शॉट से ठूम ठूम, मज़े आ जाते यार। काश ऐसा होता। यादों के पुराने लम्हों से जल्दी चलो भाई, अरे मेरे भाई चलना पड़ेगा हमें। जल्दी चल भाई, सिलेंडर ना करूँगा, जल्दी चल। फेंक दिया हमने स्लिंग शॉट बाहर, अब इसका कोई काम नहीं। हमारे पास दो सामान है गेट स्केप के लिए। हमारा गेट स्केप हो जाएगा, हमने जैसा बोला था कि आधा सामान लगा देंगे ट्रेन स्केप में, उसके बाद हम करेंगे गेट स्केप। तो मैं अपनी बात पूरी कर रहा हूँ, तो लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ कर देना। ज़्यादा थोड़ी ना मांग रहा है, बस बटन तो दबाना है, दबा देना। इससे आपका थोड़ा पैसा वैसा थोड़ा ना कटता है कुछ, ठीक है। चल रहे हैं भाई, लेकिन इधर होगा ना जिस साइड में मुड़ रहा हूँ, इधर की नहीं इधर ही जिस साइड में मुड़ रहा हूँ उस साइड। देखे एकदम सही बोलता हूँ मैं ज़्यादा सही कोई नहीं बोलता, क्योंकि मैंने खट्टी टॉफ़ी खाई है, मैंने खट्टी टॉफ़ी। चलो हाँ, गिरे जो जुआ तारा, चलो बस अब स्केप हो गया मेरा, स्केप हो गया, स्केप हो गया। बोट को ऊपर लेके आना है, ठीक है बहुत सही। अरे अरे मेरा दिमाग घूम गया सही में, जल्दी करने के चक्कर में। चलो इसको लगा दिए, एक रेड और एक वाइट। वाओ, अरे खोलना भाई, कैसे करता है। फ्यूज मिला है, वाओ वेरी डेंजरस, वेरी डेंजरस। फ्यूज मिल रहा है हम लोग को, इससे ज़्यादा अच्छा चीज़ कुछ और थोड़ी ना होगी। कहाँ चीज़ इसको फेंक रहे, इसको काहे साथ लेके चल रहा हूँ मैं, इसको फेंक ऊपर देखता हूँ। नहीं है। अरे फिर यार क्या बकर है भाई। चलो चलते हैं, देखते हैं गाइस। चलो हम लोग थोड़ा घूम लेते हैं। शेड एरियाज हैं क्या? नहीं, नीचे चल के देखते हैं एक बार। नहीं है। शेड में पक्का कुछ ना कुछ होगा। हम लोग तो ऐसे ही घूम रहे हैं, दिमाग का जर भाई घूमा जा रहा है हम लोग के द्वारा। हम लोग के से ज़्यादा अच्छा कोई घूमता थोड़ी ना। चलो ठीक ही है, घूम रहे हैं, अच्छा लग रहा है। चलो घूमते हैं अभी फिलहाल तो। चलो नहीं है भाई, कहाँ गया। अरे हैंडल व्हील, अरे वहाँ था ना भाई। चल ठीक ही है, चलो देखते शेड एरिया साइड इधर कहीं। व्हील तो उधर साइड था ना, तो इधर का ही देख रहा हूँ मैं। ठीक है चलते हैं हम लोग। बहुत सही भाई, बहुत सही। चलो चलते रहो, ऐसे ही चलते रहो। ऐसे चलोगे तो पक्का कुछ ना कुछ मिलेगा इस दुनिया में। ये रहा व्हील, हम लोग आ जाते हैं अपने शेड की एक बार तलाशी लेकर। ठीक है इसका ताला टट्टी से ताला भग के। अभी देखो कैसे करते हैं हम लोग एस्केप। ये है ना अपने पास, अभी देखना। चलो। अरे चूहे ने अलग काट दिया, गुस्सा आ रहा है। क्या गजब बेइज्जती है भाई। चलो काश हम लोग कूद नहीं सकते ग्रैनी में, रेलिंग के ऊपर चढ़ के मौत का रंगा नाच करता बता रहा हूँ। खट्टी गोली खाई है मैंने बचपन में, खट्टी गोली खाई है मैंने बचपन में, खट्टी गोली। और तुम्हें पता है मेरे घर में हॉर्स भी है, और मैं तुमको
हॉर्स में राइड करके भी दिखाऊंगा। बस 5-6 दिन और रुक जाओ, फिर एक वीडियो आएगी जिसमें मैं हॉर्स राइड कर रहूँगा और मैं उसमें अपना फेस भी दिखाऊंगा, बता दे रहा हूँ। खट्टी टॉफ़ी खाई मैंने, खट्टी टॉफ़ी खाई है, खट्टी टॉफ़ी बता रहा हूँ मैं, ठीक है। खट्टी टॉफ़ी है, समझ रहा हूँ। हाँ मैंने खट्टी टॉफ़ी खाई है, खट्टी टॉफ़ी। कोई ऐसी तैसी हो रही है मेरी, बता रहा हूँ मैं, खट्टी टॉफ़ी खाई है मैंने, खट्टी टॉफ़ी है। प्याज की डांग एक चीज़ दिखाऊंगा, ये देखो कैसे खेलूंगा। ये खोला, येलो नहीं जाऊंगा है, येले। तो दी एंड हो चुका है। तो अगली वीडियो आएगी बाद में, आपको सचिन संगा का भी वीडियो मिल जाएगा। सो देखते हैं सेलेंट्रिना बाय बाय करेगी कि नहीं। सेलेंट्रिना बाय बाय, चलो ठीक है गाइस, बाय।